बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हमजा उम्मीद करना तुम सारे ठीक ठाक हो गए। तो वीडियो शुरू करने तो पहला जो दोस्त न्यू या ओल्ड ने चैनल में सबसक्राइब कर दो, तो वीडियो लाइक कर दो। बहुत बहुत शुक्रिया। तो अज का व्लॉग करने शुरू। अज सवेरे सवेरे मैं आया था चबारे छोटे छड्डन, तो नाले जाए ना होर भी बड़े कम ने। तो साढ़े ना पहला जो ना इनू छड्ड के ना तो उतों तेल लैना है कोलू तू, भाई का कवर भी लैना है, मोबाइल का काफ़ी भी देनी है बैंक च, तो होर भी जाए ना बाबा कम ने। तो जाए ना तो ये वीडियो स्किप नहीं करनी, वीडियो पूरी वेखनी, इंशाल्लाह तुहानू मज़ा आएगा। कोलू तो अपर गया, मैं हूँ तेल लैन लगा इतों तेल लैके आ गया। तो हूँ जाए ना भाई का मोबाइल का कवर लैना है। इतने जाए ना अवैस मोबाइल जून से आया मैं इतों, तो जाए नहीं जो मोबाइल का कवर लब्भा तो हूँ पिछे एक दुकान है उत्थे चला, उतों हो सकता लभ जे। इस दुकान से आए हाँ, तो यह भी दुकान बंद जो कवर लैन आई गए हैं, तो अगे दुकान ही बंद है। इतने आया मैं हूँ फ्रूट वाली दुकान से, अम्मी होरी कहते पे जाए ना फ्रूट लै आई, अंब लैन लगा जी। इतने आया हूँ मैं बैंक च, जाए ना बोर्डा की कापी जमा करवाई है, पेंशन की कापी या बोर्डा की जाए ना मैं जमा करवा के आ गया। तो अलहमदुलिल्लाह सारे काम हो गए हैं, बस एक काम रह गया। तो वह भाई शायद तो मोबाइल कवर लैना ही, तो वह नहीं लब्भा बस। तो वही जाना इंशाल्लाह जो नैक्सट टाइम आवांगे तो लै जाएंगे। तो हूँ चलिए घर वापस। यह वेखो जी, तुम जाए ना कल वाले व्लॉग च वेख्या होएगा, आलियां आली खलोते हाँ अं पुल ते पानी वहाया तुहानू। तो वेखो अज इंडिया ने पानी खोलिया था ना, तो वही वजह तो किन्ना पानी हो गया था जी। यह वेखो जी फुल तर गया था जे। तो कल उत्थे जाए ना जड़ी बूटियां भी हैं, वो जो फुल लगे होंगे ने नहरों ते छप्पड़ों ते, वो भी जाए ना सारे बह बू गए ने। तो इंडिया ने जाए ना बड़ा जालम पानी छड्डिया दा है। तो इधर तो शुक्र है अल्लाह दा बचत होई दी है, पर कई इलाके ने ना जेह्ड़े उन्हां ते घर घूर सब कुछ वग गया। तो दुआ करो जो है ना सलाब सलूब ना इ'यां एह् कम्म जो है ना बचत ही होई है। इत्थे आया जी मैं पेट्रोल शट्रोल पवाया गड्डी, तो मैं किते राह जी ना गड्डी बंद होई है। घर आ गया जी मैं वापस, तो मैं छत आया, मैं बखाइए तुहानू धुप्प शुप्प चढ़ी दी है। वाहवा दिनों बाद ही है ना इंदी धुप्प लगी है, तो बहुत ही जो है ना कड़ाकेदार चंगी धुप्प लग गई। तो बाकी जो है ना आसमान वेखो साफ होंदा पे, बदलियां होई दियां ने थोड़ियां थोड़ियां, तो वह भी गैब हो जानियां ने। बाकी गर्मी फिर बहुत ज़्यादा हो गई जे। पढ़नू आया जे तो मोहम्मद अहमद बड़ा त्यार श्यार होया, कित्थे चलें? मस्याल चलें की करन? पैसे देन किन्ने? 5,000। तो वह मनु दे हर जेह्ड़े उत्थे देन जान नहीं भरा नहीं मेरा किसे दिन पक्की गल है। तो ढिड बड़ा कट्टिया दी, किन्नियां रोटियां खादियां ने अज? बस 2.5। तो मनु खवांदा नहीं, कल्ला कल्ला खाई जाने। कित्थे चलें? सलमान कित्थे बैठक च इ'यां घर बैठक च? चलो जी मैं चलना सलमान का पता लैन, बमार हो गया था ही। तो कल पता लैना ही ओह्दा, ते जो ना कल तुर गया था ही किते, जिदन दा उन्हें जो है ना ब्याह खादा था ना उस दिन दा बमार हो गया था। तो हूँ ओह्दा पता लैन जाने कि गल है जी गली ओह्दी, ते ऐ नाल ही बैठक ही। बात है वेखो जी सलमान बैठा हुआ कम्म शम करदा पा अपना। तो होर सलमान साहब क्या हाल ठीक हो? सुनेआ बमार हो गए देखो। हूँ जी टाइम पास करने लिए जाए ना कम्म ते पै गया था। ऐ जो है ना मैं कल पता लैना ही एह्दा, ते कल तुर गया था किते। कल कित्थे गया था? नहीं कल तुर गया था किते, मनु ने दस के गए। बहार इनू भला किदन दा चढ़िया था? जिदन असीं ब्याह खा के आए हैं ना उदन दा। उस तू पहलां चढ़िया सी? उस एक दो दिन बाद अज उदन परसों ते ये ब्याह खादा है। जिदन मतलब ब्याह खादा ना एक दो दिन बाद ही असर होंदा है किस चीज़ का। आहो सारे ने घट तू खादा जो है ना। हूँ मैं पता लैन आया था सलमान का, तुसीं भी दुआ करो अल्लाह ताला जैन जल्दी जल्दी सलमान ने शफा दे। ते भाई होरी भी आ गए ने। होर भाई क्या हाल? ठीक ठाक। ना पता अच्छा यार तबीयत खराब होंदी है भला क्यों? खांदा कक्ख नहीं, माड़ा बड़ा उस दिन भी भाई ब्याह ते गया था ही, ते सारे ना जो है ना घट इन्हें खादा है। बोटी चेक करदा ही बस किंज दी है, बाकी जो है ना खांदा खुंदा मसला और कोई नहीं। बड़ा आखीदा नो पानी नहीं सुबह दा पीता ने, की करे बंदा? पागल हो तुसीं ते बस मैं ना
अबे जल्दी बोल कर ਐ ਵੀ ਲੱਗਾ ਗਾਣਾ ਆਇਆ ਫਿਰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੈ अच्छा पकड़ना है तो तेल ना लगा मोहम्मद अहमद गुस्से होया है सलमान नु कादे तू मैंने रात ही नहीं बोतल पलाई बोतल नहीं पिलाई ਮੈਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਚੜਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਿਆ 12 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲਿਆਂਦੇ ਦੇ ਨਾ ਅੰਬ ਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਚੈੱਕ ਵੀ ਕਰ ਲਈਏ ਮਿੱਠੇ ਨੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਵੈਸੇ ਤੇ ਫਲਾਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅੰਬ ਝੁੰਸੇ ਅੰਬ ਨਹੀਂ ਜਾਇਆ ਨਾ ਇਹ ਵੇਖੋ ਟਿੱਲੇ ਨੇ ਇੰਝ ਹੀ ਖਾਈਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ मजेदार ਇਹ ਵੇਖੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿੱਡੇ ਸੋਹਣੇ ਬੱਦਲ ਹੋਏ ਦੇ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਇਧਰ ਆ ਵੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਆਪਣੇ ਬੱਦਲ हां ਕਿੰਨੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ बड़े सोने ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ हां ਤੇ ਇਹ ਹੱਥ ਕੀ ਹੋਈ भैया सड़िया की ਸੜ ਗਿਆ ਤੇ ਲਾਣਾ ਹੀ ਕੁਛ ਉੱਤੇ मैं टू पलाई थी ਅੱਛਾ 1:30 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਜਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇ ਚੋਰੀ ਚੱਲਿਆ ਦੁਕਾਨ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਸਵੇਰ ਦਾ ਜਾ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਫਿਰਦੇ ਤੁਰਦੇ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਜਾ ਨਾ ਦੁਕਾਨ 'ਚ ਬਈਏ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਹ ਸੂ ਕਢਾਈਏ ਭਾਈ ਸ਼ਾਜ਼ਲ ਸਵੇਰ ਦਾ ਬੈਠਾ ਉਹਦਾ 5:30 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਤੇ ਜਾ ਨਾ ਉਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ 'ਚ ਬੈਠਾ ਦੁਪਹਿਰ ਦਾ ਤੇ ਜਾ ਨਾ ਇਹ ਵੇਖੋ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਘੇਰਿਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹ ਬੱਕਰ ਕੋਲ ਜਾ ਨਾ ਮਾਨੋ ਨੇ ਤਾਰੇ ਪੈਸੇ ਲਏ ਦੇ ਨੇ ਤੇ ਦਿੰਦਾ ਵਾ ਨਹੀਂ ਮਾਨੋ ਦਿਹਾੜੀ ਯਾਰ ਉਹਦੇ ਪੈਸੇ ਮਾਨੋ ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰ ਪੈਸੇ ਯਾਰ ਬੱਕਰ ਨਹੀਂ ਲਏ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਉਹ 1500 ਰੁਪਈਆ 1500 ਖਾਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹਦੀ ਜਾਨ ਨਾ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ ਬੱਕਰ ਤੂੰ ਜਾਂਦੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਡੈਡੀ ਸ਼ੈਡੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਾ ਹੈ मसियाल ਮਸਿਆਲ ਸਵੇਰ ਦਾ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਆਈਏ ਕਾਹੇ ਤੂੰ गड्डी डी ने पे ਅੱਛਾ ਜੀ ਤੇ ਇਹ ਚੀਰ ਵੀ ਪਾ ਲੈਣਾ ਹਜੇ ਕੰਗੀ ਘਾੜ ਲੋ ਜਾ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਆ ਵੇਖ ਕੀ ਬਣਿਆ ਹੋਵੇ ਇਹ ਵੇ ਹੈ ਚੋਰੀ ਕਿਉਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਾ ਗੇਂਦ ਡਿੱਗ ਪਈ ਜੇ ਨਾਲੀ 'ਚ ਤੇ ਹੁਣ ਕੱਢਦਾ ਵਾ ਨਹੀਂ ਕੈਮਰਾ ਆਣੇ ਅਸਲੀ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦਾ ਵਾ ਚਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਲੈ ਯਾਰ ਇਹ ਵੇਖੋ ਜੀ ਕਿੰਜ ਕਰਦਾ ਵਾ ਗੇਮ ਆਂਦਾ ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਹੋਏਗਾ ਨਾ ਤੇ ਫੇਰ ਹੀ ਮੈਂ ਗੇਮ ਕੱਢਾਂਗਾ ਚੋਰੀ ਕਿਆ ਖਾ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਬਾਲ ਸੁਲਤਾਨੀ ਨੇ ਵੇਖੋ ਤਰਕੀਬ ਕੱਢੀ ਹੈ ਹੁਣ ਜਾ ਨਾ ਛੋਟੀ ਨਾ ਗੇਮ ਕੱਢੇਗਾ ਜੇ ਕੈਮਰਾ ਆਨ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕੱਢਣੀ ਸੀ ਹੈ बॉक्सिंग करने पे हाँ जाए ना मोहम्मद अहमद टेढ़ रहा यही आख्या हम ये ना खर्चा करांगे रोटी खा के आए करेगा तो यही बॉक्सिंग करांगे इधर आओ अब देखो जी मुंडे पटाके जाना लांदे जी कितने सुटने जे जिथे डिगे डिगे ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਮਮਾ ਨਾ ਓਏ मोहम्मद सेट यही आवे अब देखो है ते हुन इधर ना सुटियां उधर परां सुट ਵੇਖੋ ਜੀ ਅਜੇ ਤੂੰ ਪਟਾਕੇ ਖਰੀਦਦੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਿਹਤ ਤੇ ਲਾਏ ਹੁੰਦੇ ਖਾਂਦਾ ਪੀਂਦਾ ਤੇ ਸਿਹਤ ਤੇ ਫਰਕ ਤਾਂ ਹੀ ਨਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਆਪਣੀ ਖਾਲਾ ਵੇਨ ਚੱਲਾ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਠੀਕ ਗੱਡੀ ਦੇ ਰਹੀ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਥੈਂਕ ਯੂ मेरी वीडियो चंगी है लाइक करो सब्सक्राइब करो ओके अल्लाह हाफिज़